जब हरि ने दूजा लिया अवतार, पाप मिटाया धरती से भक्तों का किया उद्धार। एक समय जब राक्षसों से देवता घबराए, ब्रह्मा जी की राय से सारे हरि के पास आए। शरण तुम्हारी आए प्रभु नारायण दया करो, राक्षसों ने तंग किया है कष्ट हमारे हरो। सुनकर देवों की विनती नारायण प्रसन्न हुए, एक युक्ति है सुनो देवो विष्णु ने वचन कहे। बड़े प्यार से श्री विष्णु जी ये समझाते हैं, भक्तों ये समझाते हैं। बड़ी श्रद्धा से हम हरिहर की गाथा गाते हैं, हम गाथा गाते हैं। हे नारायण अवतार तेरी महिमा परंपार, हे नारायण अवतार तेरी महिमा परंपार। मेरे प्यारे भक्तजनों, दूसरा अवतार श्री हरि ने कच्छप रूप में लिया और धरती से पापों का भार हटाकर भक्तों का उद्धार किया। एक समय राक्षसों का बोलबाला हुआ, देवतागण सारे घबरा गए और ब्रह्मा जी के पास गए। ब्रह्मा जी उन सब को लेकर विष्णु जी के पास आए और अपनी सुरक्षा का उपाय श्री हरि से पूछा। तब हरि ने बताया कि तुम सब मेरी बात ध्यान से सुनो, मैं तुम्हें उपाय बताता हूँ। ये सुनकर सभी देवता प्रसन्न हुए। बोले हरि तुम सब मिल कर के पास बलि के जाओ, दानव राज को प्रेम पूर्वक तुम ये समझाओ। उनको ही अपना नेता मानो, मान के अपनी हारी। समुद्र मंथन की मिल कर के शीघ्र करो तैयारी। समुद्र मंथन से निकलेगा अंत में अमृत, उसको पीकर आप सभी का जीवन रहे सुरक्षित। फिर तुम सारे देवतागण हो जाओगे अमर। अंतर ध्यान हुए प्रभु जी देवों को ये कहकर, देवता दानव राज बलि को यूं समझाते हैं, अपना नेता बनाते हैं। बड़ी श्रद्धा से हम हरिहर की गाथा गाते हैं, हम गाथा गाते हैं। हे नारायण अवतार तेरी महिमा परंपार, हे नारायण अवतार तेरी महिमा परंपार। हे देवों, श्री हरि समझाते हैं कि तुम सब दैत्य राज बलि से प्रेम पूर्वक समझौता करके उनको ही अपना नेता मानकर दोनों पक्ष मिलकर समुद्र मंथन करो। उसमें से अमृत निकलेगा, जिसे पीकर तुम्हारी शक्ति क्षीण नहीं होगी, तुम सुरक्षित रहोगे। फिर तुम सारे देवतागण अमर हो जाओगे। इतना कहकर विष्णु जी अंतर ध्यान हो गए और सारे देवता दैत्यराज बलि से समझौता करने जाते हैं और बलि से समझौता कर समुद्र मंथन की तैयारी करते हैं। मान गया था दानव राज अब देवताओं की वाणी, वसु की नाग की रस्सी बनाई मंदराचल को मथानी। समुद्र मंथन का अब भक्तों शुरू हुआ था काम, पर मंदराचल लगा डूबने, हो गए सब परेशान। होकर निराश देवों ने नारायण
को किया याद। आओ प्रभु अब तुम ही आओ, करने लगे फरियाद। आए प्रभु और बोले पहले करो गणेश की पूजा, इसके बाद ही फिर तुम सारे काम करो कोई दूजा। सुन के हरि की बात सभी गणपति को मनाते हैं, गणपति को मनाते हैं। बड़ी श्रद्धा से हम हरिहर की गाथा गाते हैं, हम गाथा गाते हैं। हे नारायण अवतार तेरी महिमा पुरंपार, हे नारायण अवतार तेरी महिमा पुरंपार। दैत्य और देवताओं ने मंदराचल पर्वत की मथानी बनाई और वासुकी नाग की रस्सी बनाकर मंथन का काम शुरू किया। तो मंदराचल पर्वत पाताल में जाने लगा। तो देवताओं ने हरि को याद किया। तभी श्री विष्णु जी प्रकट हुए और कच्छप रूप में अवतार लेकर मथानी के नीचे बैठ गए और श्री गणेश की पूजा करके समुद्र मंथन का कार्य प्रारंभ किया। लीलाधारी हरि ने कच्छप रूप किया धारण, मंदराचल को उठा पीठ पर करवाया मंथन। समुद्र मथते मथते अब तो सारे गए वो हार, देवता और दानव दोनों ही थक के हुए लाचार। सहस्र बाहु बन के हरि ने मंथन किया आरंभ, दोनों ओर से ही नारायण कर रहे थे कर्म। सबसे पहले विष निकला रे जो था बड़ा भयंकर, नीलकंठ महादेव कहाए इसको पी शिव शंकर। क्या क्या निकला और तुम्हें ये हम बतलाते हैं जी, तुमको बतलाते हैं। बड़ी श्रद्धा से हम हरिहर की गाथा गाते हैं, हम गाथा गाते हैं। हे नारायण अवतार तेरी महिमा पुरंपार, हे नारायण अवतार तेरी महिमा पुरंपार। भगवान विष्णु ने मंदराचल पर्वत को अपनी पीठ पर रोका और समुद्र मंथन कराया। दोनों ओर से श्री हरि ही कार्य कर रहे थे। सबसे पहले समुद्र से विष निकला जो बड़ा ही भयंकर था, जिसे पीकर शिव शंकर नीलकंठ महादेव कहलाए और तीनों लोकों के जीव प्राणियों की रक्षा की। और सब देवता गणों ऋषि मुनियों ने उनकी जय जयकार की। कामधेनु उच्च श्रव घोड़ा निकला ऐरावत हाथी, कल्प वृक्ष अप्सराएं निकली शंख और धनवंतरी। धनुष चंद्रमा भी निकले और कौस्तुभ मणि, महामाया भगवती लक्ष्मी और निकली वारुणी। अंत में निकला कलशमृत का जिस पर हुआ विवाद, देखा हरि ने अब ये दानव मचाएंगे उन्माद। अब तो नारायण ने अपनी लीला दिखलाई, अमृत के बदले दानव को मदिरा थी पिलाई। असुरों को मोहने को प्रभु नारी बन जाते हैं, प्रभु नारी बन जाते हैं। अमर हो गए सारे देवता ये अमृत पीकर, किया सामना दैत्यों का फिर देवों ने उठकर। देवता हुए विजयी सारे दानव
हार गए, करते हुए कच्छप भगवान की वो जयकार गए। बार बार कच्छप भगवान की वो स्तुति करते, श्री विष्णु जी की कृपा से नहीं दैत्यों से डरते। देवों की रक्षा के लिए कच्छप बन लिया अवतार, लीला अपरंपार तुम्हारी लीला अपरंपार। हे नारायण